ऐसा जानवर जिसके पास 2 मुंह और 3 पैर होते हैं। जी हाँ, ये जानवर देखने में भी काफी अजीब है। इसके बारे में जानने से पहले हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दरअसल इस जानवर का नाम है जायंट एंटीएटर, जो साउथ अफ्रीका में पाया जाता है। इस जानवर को देखकर कोई भी बेवकूफ बन सकता है, क्योंकि यह इसका मुंह नहीं बल्कि इसका पैर है, जिस पर कुछ इस तरह की डिजाइन बनी हुई है जो देखने पर एकदम मुंह की तरह लगती है। इससे शिकारी को इसकी असली गर्दन का पता ही नहीं लगता। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसके मुंह में दांत नहीं होते और यह सिर्फ चींटियां और दीमक खाकर ही अपना पेट भरता है।